अस्सलाम वालेकुम वर्ज़ उम्मीद करने हैं तुम सारे भैन भ्रा ठीक ठाक हो तो अल्लाह ताला ने हिफ्ज़ ईमान सो बिल्कुल वर्स की अपना खूबसूरत और फैमिली यूट्यूब चैनल फरहान कश्मीरी व्लॉग। आज दिन बड़ा खूबसूरत दिन है, बारिशा ने दिन बनते हुए बारिश फुल आई हुई है जी बारिश है तूफानी बर्फानी बारिश है जिसकी वीडियो दसा इंशाअल्लाह जी बारिश उसी सारी सूरत हाल दसा। चैनल की लाजमी सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना इंशाअल्लाह। तो अज की वीडियो दसनी है बारिश तो बाद बाजार ना व्यू कराना जिला बारिश हुई रही सी उस तो बाद बाजार चकसवारी बाजार नहीं इसर बाजार ना सा व्यू करा सा इस बाजार तो कि नहीं हैनाबाद बाजार तक से व्यू करा सा एक सूरत हाल है। बिल्कुल लोग स्टार्ट किया बिल्कुल बारिश ने क्लिप पर क्लिप दसा सी बिल्कुल बारिश सूरत हाल जी बारिश हुई है नास भी हुई सी सारा कुछ थोड़ा लथे है नास तो एक सूरत हाल है व्लॉग हूँ स्टार्ट करने तो सारी सूरत हाल सी दसने बिल्कुल मौसम तक ही सकनी यह सूरत हाल है। मंगला डैम में पानी इंतहाई तेज़ी ने इजाफा हो रहा है। व्लॉग स्टार्ट करने हैं सूरत हाल से दसनी बारिश ने मनाजर से दसनी बारिश उन्होंने कितनी ज़बरदस्त बारिश हुई है तो मौसम बड़ा ठंडा हो गया बारिश तो बाद मजीद सी बारिश ने क्लिप दसने।